नमस्कार दर्शक बंधु मु प्रशांत आपको पुणी थर स्वागत करुच्ची एक नुआ भिडियो दर्शक बंधु आज आम भिडियो आलोचना करने जाऊे सोनाली कुकुड़ा किपर पालन करेंगे यही देसी कुकुड़ा छोट रू बड़ा हाँपाई केते दिन नहीं था बिक्री उपयोगी पर्यंत केते दाना खाई मेडिसिन कौन कौन ये कुकुड़ा मानक दि जाए। तो भिडियो को प्रथम शेष देखो भिडियो भल लगे लाइक करूँ। तो चलते जी टॉपिक कुकुर को। दर्शक बंधु प्रथम तो आप सोनाली चिक्स आणुंट छोट छोट चिक्स 1 डे चिक्स आपन को 25 रू 30 टंका भितर आपन को ये सोनाली कुकुड़ा चिक्स मिल जाव मार्केट रे। साधारणतः ये कुकुड़ा माने 1 रू 15 दिन पर्यंत प्री स्टार्टर दाना खाई था जहाँ सबुठारु छोट दाना छोट छुआ भल ग्रोथ करे छोट छोट कुकुड़ा मान को 15 दिन रू 40 दिन पर्यंत आम प्री स्टार्टर दाना दे पारे जहाँकि टे बड़ साइज आउ 30 दिन को अधिका जिते दिन आप रखिए आप फिनिशर दाना दे पारे। दर्शक बंधु ये सोनाली कुकुड़ा छोट रू बड़ होगा पर्यंत 4 किलो दाना खाई था 100 रू 120 दिन भितर आप 4 किलो दाना खाई 1.5 kg वेट पर्यंत आसी जाती। जदि एम आप घास कि अन्य सबुज कोबी पत्र एम खावाई दिखती तो आप दाना खर्च टी कम आसो। दर्शक बंधु मेडिसिन बाबद कहवाक गले सोनाली कुकुड़ा मानकर बहुत कम मेडिसिन लगी था कहीं देसी कुकुड़ा मानकर इम्यूनिटी पावर टी अधिका थाए से बेसी मेडिसिन लगे ना रोग बेसी हुए ना। एमको प्रथम फास्ट 7 दिन गोटे वैक्सीन दि जाए 14 दिन गोटे वैक्सीन दि जाए 21 दिन गोटे वैक्सीन दि जाए। 3टी वैक्सीन देलापर एम जल्दी ग्रोथ करने को विटामिन देवाई पड़ो भिमराल एवं अस्मिन ये सब मेडिसिन व्यवहार कराए देसी कुकुड़ा मान। दर्शक बंधु आशा करुँ कि देसी कुकुड़ा बाबद भिडियो भल लगी भिडियो भल लगी था लाइक करूँ सब्सक्राइब करूँ एमती नुआ नुआ फार्मिंग भिडियो देखापी।